दोस्तों आज हमारा काम यहाँ पे चल रहा है, तो ये कौन सी जगह है आप बता सकते हैं? कमेंट करके बताइए किस जगह का काम है ये। जो ये शेड बना हुआ है, इस शेड के अंदर क्या काम होगा, किस पर्पज़ से ये बनाया गया है। यहाँ पर देखिए हमारा एक ऑटोमेशन का रोलिंग शटर लग चुका है, ये ओके हो चुका है और ये जगह है।